अरे भैया जी क्या बात है, नया ट्रक लेकर आए हो सिटी डम। चलो इसमें बैठ जाओ और सैर करके आते हैं शहर की। वाह क्या उछलता है ट्रक, ये तो चल चल के उछलता भी है ट्रक। ओ नो, ये क्या कर दिया भैया जी आपने, ट्रैक्टर को टक्कर मार दी। ओ हो, और ट्रैक्टर वाले भैया भी गिर गए, सारा फ्रूट्स भी गिर गया। ओ नो, ये देखो सारा फ्रूट्स गिर गया ट्रॉली से नीचे, ट्रैक्टर पूरा पलट गया, भैया भी गिर गए। और भैया लोग जो बहुत सारे खड़े हैं पीछे वो भी कह रहे हैं आपने ट्रैक्टर को टक्कर मार दी। ओ नो, अरे अरे ये क्या, मौज मस्ती टोए की पुलिस आ गई। ओ नो, अब तो आपकी होगी पिटाई, आपकी लगेगी क्लास। अरे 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 अरे, ट्रैक्टर वाले भैया का तो उठाना पड़ेगा। चलो अपना ट्रैक्टर, अपना ट्रक पहले पीछे लो, जल्दी से पीछे लो और ट्रक से अपना नीचे उतर आओ। हाँ, आपने गलत काम कर दिया भैया जी। देखो पुलिस गुस्सा हो रही है, पूरा ट्रक पूरा ट्रैक्टर घेर दिया आपने नीचे, भैया जी को भी घेर दिया, सारे फ्रूट्स भी घेर दिया आपने नीचे। अब तो क्रेन की मदद लेनी पड़ेगी। ये देखो पुलिस क्रेन लेकर आ गई है। अब इस क्रेन की मदद से हम ट्रैक्टर को उठाएंगे। चलो चलो, पुलिस को साइड में खड़ा कर देते हैं और क्रेन की मदद से हम इस ट्रैक्टर को सीधा खड़ा करने की कोशिश करते हैं। चलो चलो, क्रेन आ गई है, क्रेन है बहुत शक्तिशाली। चलो चलो, इसके हुक को ट्रैक्टर में लगाते हैं, जल्दी से इसके ट्रैक्टर में लगाते हैं और उसको यहाँ से उठाते हैं और रास्ता साफ करते हैं। भैया जी ने बहुत तेज की टक्कर मार दी है ट्रैक्टर को, ट्रैक्टर पूरा पलट गया है। तो धीरे धीरे हमने ये खड़ा कर दिया ट्रैक्टर को, क्रेन ने ट्रैक्टर को खड़ा कर दिया है। चलो चलो, सारे फ्रूट्स ट्रॉली पे लोड कर देते हैं, सारा सामान यहाँ पे रख देते हैं और भैया जी की हेल्प करते हैं। देखो भैया जी कैसे गिर गया नीचे, उनको चोट तो नहीं लगी, देखनी पड़ेगी। भैया जी तो नीचे गिर गए हैं। चलो सारा फ्रूट्स हमने लोड कर दिया है, अब भैया जी को उठा उठा के ट्रैक्टर में बिठा देते हैं। भैया जी बिल्कुल ठीक लग रहे हैं, उनको कोई चोट नहीं लगी। ये है क्रेन पुलिस, आपका धन्यवाद, आपने ट्रैक्टर को खड़ा कर दिया। अब आप जा सकते हो। ये देखो ट्रैक्टर खड़ा हो गया है, ट्रॉली में सारा फ्रूट्स हमने लोड कर दिया है। चलो भैया जी को उठाते हैं और ट्रैक्टर में बिठाते हैं। भैया जी बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल स्वस्थ है। चलो भैया आप भी अपने ट्रक में बैठ जाओ, आगे से ऐसी गलती मत करना। चलो ट्रैक्टर वाले भैया, आप जरा अपने ट्रैक्टर को साइड से ले जाओ। अरे आपके तो सारे फ्रूट्स नीचे गिर रहे हैं। चलो इनको उठा के हम ट्रॉली में रख देते हैं। आगे से ध्यान रखना, ट्रक वाले भैया ध्यान से गाड़ी चलाओ, उछाल छाल की गाड़ी मत चलाओ। बाय बाय पुलिस। प्लीज चैनल को बच्चों लाइक करो, सब्सक्राइब करो।